आणि बातमी आहे पाकिस्तानच्या सीमेवरून पाकिस्ताननं सलग पाचव्या दिवशी शस्त्रसंधीचं उल्लंघन केलंय पाकिस्ताननं काश्मीरमधल्या कुपवाडा बारामुल्ला तसंच जम्मूमधल्या अखनूर सेक्टरमध्ये नियंत्रण रेषेवरती गोळीबार केलाय भारतीय सैन्यानं सुद्धा तसंच चोख प्रत्युत्तर दिलेलं आहे कोणतंही कारण नसताना कुरापती काढण्याचं काम हे पाकिस्तानकडनं केलं जाते आहे पाकिस्तानच्या लष्कराकडनं विनाकारण गोलीबार है शस्त्र संधि उंजन प्रतिनिधि राजीव जी बार बार ये हरकतें पाकिस्तान से हो रही है क्या इसके बारे में और जानकारी देखिए पाकिस्तान को समझ नहीं आ रहा है कि क्या करे क्या ना करे पहलगाम में आतंकी हमला होता है और उसकी सीधे तार पाकिस्तान से जुड़ते हैं भारत जवाबी कार्रवाई की बात करता है और उसे पाकिस्तान घबराया हुआ यही जगह है की पिछले पांच दिनों से लगातार युद्ध विराम का उल्लंघन कर रहा है सीमा पर फायरिंग कर रहा है हालांकि भारतीय सेना पाकिस्तान को उसी की भाषा में जवाब दे रही है असरदार जवाब दे रही है और जो कल रात को जो देर रात को जो फायरिंग हुआ है कश्मीर की बात करें तो कश्मीर में दो जगहों पर कुपवाड़ा और बारामूला सेक्टर में फायरिंग किया पाकिस्तान ने दूसरी तरफ जम्मू के अखनूर इलाके में फायरिंग किया है तो कहीं ना कहीं वो ये देखना चाहता है कि अगर पाकिस्तानी सेना कोई कार्रवाई कर दी है तो भारतीय सेना का रिस्पॉन्ड कैसा होगा हालांकि भारतीय सेना माकूल जवाब दे रही है माकूल जवाब का इस इससे समझिए कि अगर पाकिस्तान की ओर से एक गोली का फायर किया जाता है तो भारत की ओर से दस गोली का फायर किया जाता है तो पाकिस्तान को उसी की भाषा में जवाब दिया जा रहा है और पाकिस्तान जिस तरह की हरकत कर रहा है सीमा पर उसे ये लगता है कि पाकिस्तान को समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या करे क्या ना करे और किसी अप्रिय घटना होता है

ज्याला म्हणतात बावचळलेला आहे पाकिस्तान आणि त्याच्यामुळे अशा स्वरूपाची एकीकडे वक्तव्यही होत आहेत आणि दुसरीकडे विनाकारण सेजफारी म्हणजे ज्याला आपण शस्त्रसंधीचं उल्लंघन म्हणतो ते वारंवार केलं जात आहे